वो देखिए डॉक्टर साहब कितना खांस रहा। मैं इससे बहुत परेशान हो गया, इसलिए रस्सी में बांध के रखा हूँ। आप जल्दी से इसको सुई लगा दीजिए। आप टेंशन मत लीजिए, ये सुई है, सुई लग जाएगी। ये मेरा स्पेशल कंपाउंडर है, ऐसे ऐसे मरीजों को ये रोज पकड़ता है। चलो भाई। ये कंपाउंडर पकड़ इसको। हट, हट, हट। ये कंपाउंडर पकड़ इसको। कौन बात की कंपाउंड, पकड़ उसको। और अभी तो रुको। डॉक्टर साहेब हाँ,